الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اس سے پہلے اس ترجمہ معنی القرآن کے اس مادے کے اندر جو باتیں پڑھ چکے ہیں جو باتیں پڑھی جا چکی ہیں وہ یہاں آیت نمبر 10 تک کی ہیں کہ یہ بات کلام یہاں اس میں ہو چکا ہے، اس میں باتیں کیا ہے پڑھائی جا چکی ہیں. اس سورت کا نام ہے سورہ عبس یعنی سورۃ عبس، اور یہ سورت کیا ہے مکی ہے، اور اس کے بارے میں اور بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اس میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا ہے. کہ یہ سورت کا نام سورہ عبس ہے، اور عبسہ کے معنی ہوتے ہیں کہ منہ جو ہے اس کی شکل کو بگاڑنا جو ہے، یعنی کہ جو آدمی جو منہ ہوتا ہے منہ بنانا جو ہوتا ہے عبسہ. تو اسی جو ہے چونکہ یہ جو عبسہ کا جو کلمہ اس کے اندر آیا ہوا ہے اس سورت کے اندر، اسی وجہ سے کیا ہے اس سورت کا نام سورۃ عبس رکھا گیا ہے. ایسا ہوتا ہے اکثر صورتوں میں کہ مطلب جو ہے اگر کہیں چھوٹی سی مناسبت کوئی ہوتی ہے تو اسی وجہ سے کیا ہے اس سورت کا نام رکھ دیا جاتا ہے. تو یہ اس کا نام سورہ عبس ہے، اور یہ مکی ہے، اور مکی اور مدنی یہ تو صورتیں دو طرح کی ہوتی ہیں. اور مکی اور مدنی صورتوں کا معنی کیا ہوتا ہے یہ مطلب ہے، اس میں بہت سارے اقوال ہیں، بہت سارے مطلب ہے باتیں لوگوں نے کہ مکی کیا ہوتی ہے، اس مکی صورت کیا ہوتی ہے، مدنی صورت کیا ہوتی ہے. ان میں سے ایک یہ ہے کہ مکی صورت وہ ہے جو کہ ہجرت سے پہلے جو نازل ہوئی، یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت جو ہے، یعنی کہ مکہ سے مدینہ کی طرف جو ہجرت ہوئی تھی اس سے پہلے جو صورتیں نازل ہوئی ہیں، جو آیتیں جو صورتیں نازل ہوئی ہیں ان کو ہم کیا کہیں گے، مکی صورتیں کہیں گے، اور ہجرت کے بعد جو صورتیں نازل ہوئی ہیں ان کو ہم مدنی صورتیں کہیں گے. مکہ سے پہلے جو نافذ ایک بار مکہ سے پہلے جو نازل ہوئیں وہ مکی صورتیں ہیں، اور ہجرت سے پہلے جو نازل ہوئیں وہ مکی صورتیں ہیں، ہجرت کے بعد جو نازل ہوئیں وہ مدنی صورتیں ہیں. مکہ ہجرت سے پہلے اگر کوئی صورت گرچہ مدینہ ہی میں کیوں نہ نازل ہوئی ہو تو وہ مکی بولی جائے گی، اور ہجرت کے بعد اگر کوئی صورت گرچہ مکہ ہی میں نازل ہوئی ہو تو اس کو مدنی ہی بولیں گے. تو یہ کہ جو دونوں کے درمیان جو فرق کر رہے ہیں، جو ایک معیار ہے فرق کرنے کا جاننے کا کہ مکی اور مدنی، تو بہت ساری مطلب لوگوں نے کیا ہے بتائی ہیں صورتیں کہ اس سے ہم پہچان سکتے ہیں کہ مکی اور مدنی، یا مکی اور مدنی کی تعریف یہ ہے. تعریف میں الگ الگ اختلاف ہے، لیکن اس میں سے ایک یہ ہے کہ جو ہجرت سے پہلے جو صورتیں نازل ہوئیں وہ مکی کہلائیں گی، ہجرت کے بعد جو نازل ہوئیں وہ مدنی کہلائیں گی. اور یہاں پر جو ہے یہ بھی اس سے شاید بتایا ہوگا جنہوں نے پڑھایا ہے اس کو کہ مطلب جو ہے یہ جو صورت ہے اس صورت کے اندر کیا بات بتائی گئی ہے. یہاں پر درحقیقت اس کا شان نزول ایک سبب نزول ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر جو کفار تھے یعنی کہ کفار قریش تھے، ان کے جو سردار لوگ تھے جو مطلب جو اغوا لوگ تھے، جو لیڈر لوگ تھے، ان کے چند لوگوں کے ساتھ تھے، ان کی ایک چند جماعت کے ساتھ چند لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کے کلام کر رہے تھے، بات کر رہے تھے، ان کو دین کی طرف دعوت دے رہے تھے، یہ کام کر رہے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اسی بیچ میں کیا ہوا، اسی بیچ میں ایک صحابی ایک نابینا شخص جن کا نام ہے عبداللہ ابن ام مکتوم، تو یہ وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہے سوال کرنے لگے کہ اے اللہ کے رسول آپ مجھے کیا ہے دین کی کچھ باتیں بتائیے، مجھے دین کی کچھ چیزیں سمجھائیے، مجھے آپ بتا مجھے سمجھائیے، مجھے پڑھائیے اس چیز میں سے جس کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر کیا ہے نازل کیا ہے یا اتارا ہے. ادھر عبداللہ ابن مکتوم کیا ہے اللہ کے رسول سے یہ سوال کر رہے ہیں، ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے کفار قریش کے جو سردار ہیں جو لیڈران ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر کے مطلب ان کو دعوت کا کام کر رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں. اللہ کے رسول کریں کیا، ان کی طرف متوجہ ہوں عبداللہ ابن ام مکتوم کی طرف، جو کہ مطلب ہے کوئی ان کی کوئی اہم مطلب سماجی اعتبار سے مطلب جو ہے کفار قریش کی نگاہ میں کیا ہے ان کی مطلب کوئی وہ نہیں ہے، مطلب اتنی اہمیت نہیں ہے، گرچہ اسلام کے اندر یہ چیز اسلام میں تو وہ بہت بڑے صحابی ہیں. اسلام کے اندر جو معیار ہوتا ہے کسی چیز کو بڑا کمتر یا برتر سمجھنے کا وہ ہے کہ اس کا تقوی، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یعنی کہ تمہیں سب سے بہترین سب سے افضل یا برتر وہی ہے جو کیا ہے
ज़्यादा तकवा वाला है। तो ये चीज़ है, तो अल्लाह के रसूल के सामने एक मसला, अल्लाह के रसूल एक उसमें फंस गए, मतलब कि क्या करें, या इनकी तरफ मुतवज्जे हूँ, अगर अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम की तरफ मुतवज्जे हूँ, मैं इनको समझाऊँ, इनकी तरफ फिर जाऊँ, तो फिर ये लोग क्या है, फिर भटक जाएंगे, ये लोग गुस्सा हो जाएंगे, और ये क्या है, यहाँ भाग जाएंगे, अरे देखो हमको छोड़ करके क्या है, मतलब ये उनकी तरफ क्या है मायल हो गए, एक तरफ से क्या है वो गुस्सा हो जाएंगे, और दूसरी सूरत फिर ये है कि उनकी तरफ मुतवज्जे हों, अब्दुल्लाह बिन मक्तूम को छोड़ दें। तो ये दो सूरतें अल्लाह के रसूल के साथ सामने थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या है, ऐसे मौके पर इश्तिहाद से काम लिया, अपना दिमाग लगाया कि क्या किया जाए। तो उन्होंने क्या किया कि नहीं, ज़्यादा बरतर ये है कि मैं इनके साथ कलाम जारी रखूँ, ये कुफ्फारे कुरैश के साथ, और अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम के तरफ मैं मुतवज्जे ना हूँ। और बार बार जब सवाल करते रहे, अल्लाह के रसूल से बात कर रहे हैं सरदारान कुरैश से, और ये बार बार अल्लाह के रसूल से इसरार कर रहे हैं कि हमें बताइए बताइए, तो अल्लाह के रसूल को थोड़ी सी मतलब क्या है वहाँ पर नाराज़गी ज़ाहिर हुई उनके शक्ल से, चेहरे से, गोया कि थोड़ा सा मतलब चेहरा बना लिया अल्लाह के रसूल ने, और इस तरह से कराहियत के आसार ज़ाहिर हुए, जो चीज़ अल्लाह ताला को काफ़ी नागवार गुजरी। और अल्लाह ताला ने फौरन ये सूरत क्या है नाजिल कर दी, अल्लाह के रसूल को क्या है तंबीह करते हुए कि आपका ये काम बिल्कुल क्या है सही काम नहीं है, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये पस मंज़र है सूरत के नाजिल होने का। अल्लाह के रसूल भी गलत काम नहीं करते, वो उनका वो इश्तिहाद था, उनका ये था कि भाई अगर इन सरदारान कुरैश को अगर मैं मुसलमान बना ले गया तो इनके पीछे क्या है बहुत बड़ी जमात है, वो क्या है मुसलमान हो जाएगी। तो अल्लाह के रसूल क्या है दावत का काम कर रहे थे, उनका भी एक अच्छा उनकी अच्छी नीयत थी, ऐसा कोई नहीं था कि अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम से मतलब उनको हकारत की नज़र से क्या है उनकी तरफ नहीं देखा, नहीं, बल्कि उनके यहाँ दो ऑप्शन था कि इनकी तरफ जाऊँ या इनकी तरफ जाऊँ। इनकी तरफ जाऊँ तो ये लोग क्या है बेरुखी अख्तियार कर लेंगे, ये लोग क्या है हमसे दूर हो जाएंगे, और तो इधर जाऊँ कि इधर जाऊँ इसी में है, और उन्होंने अच्छा यही समझा कि मतलब इनको मैं दावत देता रहूँ। और अब्दुल्लाह इब्ने मक्तूम के बार बार सवाल करने पर अल्लाह के रसूल के नाराज़गी के थोड़े आसार ज़ाहिर हो गए। तो इस पर क्या अल्लाह ताला को क्या चीज़ नापसंद आई, और फिर आगे जो है बातें आई जो है इसी चीज़ का इसमें तذکرہ है, और बताया गया है कि आपका काम क्या है ये सब नहीं है ये करना जो है। तो ये मतलब जो है यहाँ पर जो 10 आयतें हैं ये शायद ये पढ़ी जा चुकी है, उसके बाद आते हैं यहाँ पर जो आज हमें जो पढ़ना है चंद आयतें क्या है पढ़ेंगे, आज ये पहली घंटी है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला का इरशाद है, अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, कल्ला इन्नहा तज़किरा फ़मन शाअ ज़करा फ़ी सुहुफ़िन मुकर्रमतिन मरफ़ूअतिन मुतहरा बिअयदी सफ़रतिन किरामिन बररा। आते हैं इसमें देखते हैं, सबसे पहले इसकी हम कुछ अगर कलमात हैं उनको देखते हैं। कल्ला, यहाँ पर एक कलमा है कल्ला, कल्ला हरगिज़ नहीं, जिसका मतलब तो हरगिज़ नहीं, और ये एक कलमा है जिसको लाया जाता है किसी को डांटने के लिए, किसी को तंबीह करने के लिए कि आप हरगिज़ ऐसा मत कीजिए जो है आपका ये काम क्या है गलत है। तो कल्ला का माना यही है हरगिज़ नहीं, आप यानी हरगिज़ नहीं, यानी कि इससे माना क्या है कि आपने जो काम किया है अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम से आपने बेरुखी अख्तियार की, और आप जो है इन कुफ्फारे कुरैश के साथ जो है आपने अपना कलाम जारी रखा, आपने इस इन अब्दुल्लाह इब्ने मक्तूम को नज़रअंदाज किया, तो आपका ये तरीका बिल्कुल गलत है और आगे ऐसा नहीं होना चाहिए। कल यानी कि हरगिज ऐसा आगे नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर एक तरह से तौबीख की जा रही है, एक तरह से मतलब अल्लाह रसूल का मतलब क्या है याददानी की जा रही है। इन्नहा तज़किरा, अच्छा ये कल्ला का ताल्लुक हो गया, यानी कि कल्ला यानी कि आपका ये काम क्या है दुरुस्त नहीं है, जो उसी पिछले वाक़े की तरफ क्या है इशारा करता है। इसके बाद फिर क्या है इन्नहा तज़किरा, इन्नहा तज़किरा ये ज़िक्र है, तज़किरा तुम के माने ज़िक्र, यानी कि ज़िक्र क्या है कि जिस चीज़ को मतलब नसीहत हासिल करें कि नसीहत है। तो कल्ला इन्नहा तज़किरा, इन्नहा तज़किरा तुन, तो इन्ना में हा की ज़मीर जा रही है कहाँ जा रही है, इन्नहा तज़किरा तुन, पीछे जो सियाक है उसी की तरफ, यानी कि कुरान जो है उसी कुरान की तरफ, देखिए कुरान कभी ज़मीर कुरान की तरफ जाती है, कभी जो कुरान हकीकत में क्या है एक रिसाला है, एक मैसेज है, एक पैगाम है, तो अर रिसाला अगर हम मानेंगे तो जाएगी ज़मीर रिसाला की तरफ, अर रिसाला कल्ला इन्नहा, यानी कि इन्नहा तज़किरा तुन, यानी कि ये जो रिसालत है, ये जो रिसालत जो आपको अता की गई है ये क्या है तज़किरा तुन, एक ज़िक्र है, एक याद दहानी है, एक नसीहत है। फ़मन शाअ ज़करहु, तज़किरा मैंने कि याद, एक निशानी है, मतलब एक
याद दिलाने वाली चीज़ है कि अच्छी अच्छी जो अच्छी चीज़ है मतलब क्या है उसको बयान करती है, और जो बुरी चीज़ है क्या है उससे दूर रहने की ताकीद करती है। तो ये जो रिसालत है या ये जो कुरान है क्या है ये अच्छी चीज़ों की मतलब तरफ तरकीब रागिब करता है, अच्छी चीज़ों की तरफ क्या है दावत देता है और बुरी चीज़ों से क्या है रोकता है। तो इन्ना अर रिसाला, तो हा की ज़मीर जाएगी अर रिसाला की तरफ। यकीनन ये कुरान या ये रिसालत जो है जिक्र है। फमन शा ज़करहू, बस जो चाहे उसको याद करे। फमन शा ज़करहू, फिर बस जो चाहे उसको याद करे। यहाँ पर ज़करहू भी जो है फिर जगह ज़मीर मुज़क्कर आ गई, यहाँ पर जो है ज़मीर मुज़क्कर आ गई। कभी जो है मुराद रिसाला लिया जाता है, कभी मुराद कुरान लिया जाता है। तो यहाँ पर जो है कुरान को मुराद लिया गया है, तो कुरान को अगर हम मुराद लेंगे तो यहाँ पर क्या है ज़करहू, ये चीज़ यहाँ पर मुज़क्कर के साथ आए। फमन शा ज़करह, बस जो आदमी चाहे इस कुरान को क्या है याद करे। फ़ी सुहफ़ मुकर्रमतिन, और ये कुरान कहाँ पर रखा गया है, ऐ हुआ फ़ी सुहफ़ मुकर्रमा, ये कुरान ऐसे सहीफ़ों में है। सहीफ़तुन की जमा आती है सहाइफ़ु, और उस सहाइफ़ की जमा आती है सुहफ़ुन। तो सुहफ़ माने कि है जिसमें लिखा जाता है, यानी कि जिस चीज़ में लिखा जाता है, कोई चीज़ लिखी जाती है उसको सहीफ़ा कहते हैं। तो फ़ी सुहफ़ मुकर्रमतिन, और ये कुरान कहाँ पर है सुहफ़ यानी कि ऐसे सहीफ़ों में। मुकर्रमतिन, जो कि मुकर्रम है बाइज़्ज़त है। ऐ मुकर्रमतिन इंदल्ला, जो सहीफ़े क्या है अल्लाह ताला के यहाँ क्या है बहुत ही मुअज़्ज़ज़ हैं, मुकर्रम हैं। और सुहफ़ मुकर्रमतिन से मुराद है अल्लौहुल महफूज़, यानी कि लौह महफूज़ जहाँ पर क्या है ये कुरान लिखा हुआ था, मतलब कुरान वहाँ पर क्या है लिखा हुआ है। और वहाँ से क्या है फिर जो है अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को क्या है ये कुरान या कलाम दे करके अल्लाह के रसूल संग तक भेजा था। तो यहाँ पर क्या फ़ी सुहफ़ मुकर्रमा, ये ऐसे सहीफ़ों में लिखा हुआ है, लिखा हुआ मौजूद है, जो सहीफ़े अल्लाह ताला के यहाँ काफ़ी मुकर्रम हैं या काफ़ी पसंदीदा हैं या काफ़ी क्या है अहमियत वाले हैं। तो ये सारे माने हो जाएंगे इसके जो है फ़ी सुहफ़ मुकर्रमा। आज का ये दर्स है, आज पहला दर्स है, इसी पर इक्तफा करेंगे इसको, जो इंशाल्लाह फिर इसको आगे पढ़ने की कोशिश करेंगे। दरहकीकत ये तर्जुमा की घंटी, इसमें के तर्जुमा बताना है कि मतलब इसका तर्जुमा क्या है, लेकिन तर्जुमा के जरिए इसका मफहूम भी समझाना ज़रूरी है, और उसमें और जो दूसरी चीज़ें आएंगी जहाँ जैसी ज़रूरत होगी वैसे हम उसको हम बताएँगे। और एक बार मैं कहूँगा कि इसका जो है तफसीर अहसनुल बयान जो है तफसीर अहसनुल बयान, ये आदमी को चाहिए कि मतलब उसको उससे पढ़े जो है, वहाँ काफ़ी चीज़ें वहाँ पर समझ में आएंगी। और इंटरनेट पे मौजूद है ये तफसीर अहसनुल बयान, वहाँ से अगर कोई मतलब इस तरह से वहाँ से डाउनलोड कर सकता है, या तकरीबन हर घर में ये चीज़ तकरीबन अक्सर घरों में क्या तफसीर अहसनुल बयान पाई जाती है। तो अगर किसी के पास है तो वहाँ से पढ़ने की कोशिश करें। ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है क्योंकि ये तर्जुमा मैं किसका तर्जुमा है कि जो उसका जो एक सिंपल सा माना है आयतों का, जो एक आसान सा माना है उस माना को वाज़े कर देना है और उस आयत का तर्जुमा कर देना है। और अगर फिर जो कुछ और भी अहम चीज़ें हैं तो उसको इंशाल्लाह हम बताने की कोशिश करेंगे। तो ये पहली घंटी थी, इंशाल्लाह फिर उसके बाद जो है हम आगे इसको पढ़ते रहेंगे। फिर मिलते हैं अगले